बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट से बाखबर रहने के लिए बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप मौसम की लम्हा बलम्हा बदलती सूरत हाल से बाखबर रह सकें। शुक्रिया नाजरीन। महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक आज रात से 27 अप्रैल तक बलोचिस्तान के मकामी नालों में ख़ास तौर पर नौश की ज़ियारत, पिशीन, हरनाई, ज़ूब, बारखान और नसीराबाद में अलग थलग मकामात पर मूसलाधार बारिश और सैलाबी सूरत हाल पैदा होने का खतरा है। नाजरीन, 27 अप्रैल से 29 अप्रैल तक दीर, स्वात, चतराल, मानसेहरा, कोस्तान और कश्मीर के मकामी नदी नालों में अलग थलग मकामात पर शदीद बारिश से सैलाबी सूरत हाल पैदा होने का कभी इम्कान है। ताहम हमारे शहरी भाई मोहतात रहें। बालाई खैबर पख्तूनख्वा, मरी, गलियात, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में लैंडस्लाइडिंग का इम्कान है। 27 से 29 अप्रैल के दौरान खतरनाक मकामात को मुतासर कर सकता है। आंधी, ज़ालाबारी और आसमानी बिजली इस अरसे के दौरान इंसानी जिंदगियों, खड़ी फसलों, ढेले ढांचे जैसे कि बिजली के खंभे, गाड़ियां और सोलर प्लेट्स वगैरह को मुतासर कर सकती है। नाजरीन, गुज़श्ता 24 घंटों में बलोचिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, जनूबी पंजाब, कश्मीर और बालाई सिंध में चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश हुई। ताहम मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क जबकि जनूबी इलाकों में गर्म रहा। नाजरीन, खिजदार में 27 मिलीमीटर, पंजगोर में 15 मिलीमीटर, दिलबदीन में 10 मिलीमीटर, ज़ोब 10 मिलीमीटर, कोयटा में 20 मिलीमीटर, कलियात में 4 मिलीमीटर, बारखा में 2 मिलीमीटर, मालमहुबा में 23 मिलीमीटर, काकोल में 17 मिलीमीटर, पाराचनार में 16 मिलीमीटर, दरोश में 7 मिलीमीटर, चतराल में 8 मिलीमीटर, दीर और मीरखानी में 5 मिलीमीटर, सईदो शरीफ में 3 मिलीमीटर, बालाकोट 2 मिलीमीटर, डीआई खां 1 मिलीमीटर, बन्नू 1 मिलीमीटर और कलाम में भी 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। नाजरीन, भक्खर में 7 मिलीमीटर, अटक में 6 मिलीमीटर, करोड़ में 2 मिलीमीटर, लिया में 2 मिलीमीटर, इस्लामाबाद में 1 मिलीमीटर, मरी और डेरा गाजी खां में भी 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जबकि गड़ी दुपट्टा में 5 मिलीमीटर, मुजफ्फराबाद में 5 मिलीमीटर, जैकबाबाद में 1 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। नाजरीन, आज का रिकॉर्ड किया गया सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत कसूर 42 डिग्री सेंटीग्रेड, शहीद बेनज़ीराबाद 41 डिग्री सेंटीग्रेड, लाड़काना 41 डिग्री सेंटीग्रेड, बहावलनगर 40 डिग्री सेंटीग्रेड, दादू 40 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया। इसी के साथ साथ आपको आगाह करता चलूँ नाजरीन, इस्लामाबाद और गिरदोनवा में बारिश, आंधी और गरज चमक के साथ मौसम अबरालूद रहने की तवक्को है। ताहम गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और पेशावर में भी मौसम अबरालूद रहने के साथ साथ गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इसी के साथ आपको आगाह करता चलूँ नाज़रीन, सुबह पंजाब के बेशतर इस्ला में मौसम अबरालूद रहेगा। मरी, गलियात, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जेहलम, मंडी बहाउद्दीन, गुजरात, गुजरांवाला, हाफिजाबाद, सियालकोट, नारोवाल, लाहौर, कसूर, ओकाड़ा, फैसलाबाद, टोबा टेक सिंह में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि झंग, खुशाब, सरगोदा, मियांवाली, पाकपतन, साहिवाल, डेरा गाजी खां, राजनपुर, भक्खर, नूरपुर, थल, लिया, मुल्तान, कोटदू, मुजफ्फरगढ़, रहीम यार खां, सादकाबाद, खानपुर, बहावलनगर और बहावलपुर में चंद मकामात पर ज़ालाबारी का भी इम्कान है। नाजरीन, बात की जाए सूबा सिंध की तो सूबा सिंध के बेशतर अजला में मतला जुज़वी तौर पर अबरालूद रहने का इम्कान है। ताहम सक्खर, खैरपुर, जैकबाबाद, कश्मोर, हैदराबाद, शहीद बेनज़ीराबाद और गिरदोनवा में चंद मकामात पर तेज़ हवाओं, आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि सूबा खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला में भी मौसम अबरालूद रहेगा। ताहम डेरा इस्माइल खां, लकी मरवत, बन्नू, टांक, वजीरस्तान, कर्क, कोहाट, कुर्म, बाजोड़, मोहम्मद खैबर, पेशावर, चारसदा, नौशहरा, स्वाबी में तेज़ आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मर्दान, चतराल, दीव, स्वात, कोस्तान, शांगला, एबटाबाद, मानसेहरा, हरीपुर, बनीर और मालाकंड में अलग थलग मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। नाजरीन, आपको आगाह करता चलूँ
صوبہ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں بھی موسم ابرآلود ہوگا، تاہم کوئٹہ، نوشکی، پشین، ہرنائی، زوب، بارخان، گوادر، تربت، اوران، چاگی، خاران، کلیات، جھل مگسی، نصیر آباد، سبی، کوہلو، ڈیرہ بھوٹی اور گردونوا میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کے قوی امکانات ہیں۔ ناظرین، لورا لائی، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، زیارت، شیرانی، موسیٰ خیل اور شمالی اضلاع میں چند مقامات پر موسلا دھار بارش ہونے کے قوی امکانات ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، حاضر ہوں گا ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ شکریہ۔